उर्दू ब्यूटी टिप्स में आपको वेलकम कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आपको पता है मौसम चेंज हो रहा है और इसके असरात जो हैं वो हमारी इंसानी जिस्म पे बहुत ज़्यादा पड़ रहे हैं और इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा हमारे वायरल इन्फेक्शंस जो हैं वो फैल रहे हैं। वायरल इन्फेक्शंस जो हैं वो ज़्यादातर एनवायरनमेंट की वजह से होते हैं, जो कि सीज़न चेंज होने पे हो जाते हैं। और वन ऑफ द मोस्ट कॉमन सिम्टम्स ऑफ वायरल इन्फेक्शन इज़ कोल्ड एंड कफ। तो इसके लिए हमने बहुत ज़बरदस्त एक टी तैयार की है जो कि आपके लिए बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदेमंद होगी। और आपको पता है हवा में पोल्यूशंस बहुत ज़्यादा होती हैं विच कैन इरिटेट द लंग्स एंड द नोज़, और कफ एंड कोल्ड बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, स्पेशली न्यू बॉर्न बेबीज़ में और बच्चों में और बड़ों में भी। तो जो भी बाहर जाने वाले जितने भी हैं स्पेशली यूज़ करें इसको, मास्क वगैरह यूज़ करें अपने फेस के लिए। और इसके अलावा अपने आप को कवर करके निकलें, स्पेशली वर्किंग वुमेन्स, गर्ल्स या बॉयज़ वगैरह जो भी अपने बाहर जाएं तो अपने आप को कवर करके निकलें। तो इसके लिए जो कावा बनाने जा रहे हैं हम, ये बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके लिए। इसके लिए जिन चीज़ों की ज़रूरत है, 4 गिलास हम पानी लेंगे और कहवे के जो हैं 3 चम्मच हम कावा लीव्स जो होते हैं, ग्रीन टी लीव्स भी ले सकते हैं, कश्मीरी कावा लीव्स भी ले सकते हैं आप। और अगर इन दोनों में से कोई भी नहीं है तो आप 2 टेबल स्पून ब्लैक टी ले सकते हैं और 5 सब्ज़ इलायचियाँ इसमें, 5 ग्रीन कार्डेमम्स और एक हम बादिया खताई का फूल डालेंगे और ड्राई जिंजर पाउडर हाफ टी स्पून इसमें ऐड करेंगे और 2 चम्मच इसमें हम सौंफ डालेंगे और ब्लैक सॉल्ट 1 पिंच डालेंगे। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल हैं। ये आपके फ्लू की वजह से जो इरिटेशन हो जाती है, गले में ख़राश हो जाती है, नज़ला ज़ुकाम रनी हो जाता है बहुत ज़्यादा, और सर में दर्द होने लग जाती है बच्चों को, बड़ों को, तो ये उसके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं। ये तमाम इंग्रेडिएंट्स जो हैं ये आप साफ़ करके ड्राई करके इसके बाद डालिएगा और इनको पकने दें तकरीबन आधा घंटा से 1 घंटा हल्की आंच पे, यहाँ तक कि ये हाफ़ हो जाए। ये क्वांटिटी जब हाफ़ हो जाएगी तो इसको आप छान के रख लीजिए। और अगर आप इसका कप सिरप बनाना चाहते हैं तो आप इसमें, अगर ये 2 कप रह गई तो आप इसमें 2 कप ही चीनी डाल के तो इसका कप सिरप भी बना सकते हैं। तो हम इसका कावा ही बना रहे हैं, तो इस तरह से आपने जब इसको तैयार कर लिया, अभी मैंने इसमें शुगर वगैरह कुछ भी ऐड नहीं किया हुआ। तो आपको अगर लेमन जो है वो इरिटेट नहीं करता तो आप इसमें लेमन भी ऐड कर सकते हैं। और ये जो चाय है ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है और आपकी ना सिर्फ ये आपके खांसी नज़ला ज़ुकाम से बचाएगी, ये एरोमेटिक डिलीशियस और इसका अरोमा बहुत ज़बरदस्त होता है। और ये लाइट ग्रीन टी भी आप इसको कह सकते हैं। इसके अंदर 1 चम्मच आप शहद और 1 पिंच जो है सिनेमन पाउडर, दालचीनी का पाउडर डाल के तो इसको मिक्स करके पिएँ, तो आप थोड़े दिनों में ही आप इसके रिज़ल्ट्स देखेंगे। ये आपके बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके लिए। दालचीनी और शहद वैसे भी हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, आपकी स्किन को, आपके बालों को और आपके जिस्म को बहुत ही फ़ायदा देता है। तो आप इसको इसमें अपने कहवे में ज़रूर शामिल कीजिएगा। और अगर दालचीनी या सिनेमन अगर आपके पास नहीं है तो उसको स्किप करके तो आप इसमें लेमन भी यूज़ कर सकते हैं। तो इसको आपने 1 हफ़्ता पीना है और बेड टाइम पे आपने इसको पीना है। और इसको आप बना के 1 हफ़्ते के लिए फ्रिज में भी रख सकते हैं विदाउट शुगर और हनी एंड सिनेमन। तो जब आपको ये यूज़ करना हो आपने इसको जस्ट गर्म किया और इसके अंदर लेमन और हनी एंड सिनेमन का कम्बिनेशन अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसमें ऐड कर लीजिएगा। तो ये ना सिर्फ नज़ला ज़ुकाम से आपको बचाएगा बल्कि आपको पुरसकून नींद भी आएगी। रात को आपके बच्चे जो हैं खांसी की वजह से सो नहीं सकते और सीने की जकड़न और खांसी, फ्लू, नज़ला ज़ुकाम हो जाता है, उससे भी इनको निजात मिलेगी। और इसके अलावा बच्चों में जो छाती जो है उसके इन्फेक्शन, चेस्ट इन्फेक्शन बहुत ज़्यादा मौसम की पोल्यूशन की वजह से हो जाते हैं, वो भी सारे दूर हो जाएंगे। तो आई होप आपको ये जो है होम रेमेडी बहुत ही पसंद आएगी। बच्चों को आप ये हाफ़ कप दें और बड़े जो हैं वो 1 फुल कप जो है वो पिएं बेड टाइम पे। तो उम्मीद करती हूँ वीडियो को पसंद करेंगे और जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ज़रूर दबाइए और वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। मुझे दुआओं में याद रखिए। फिर हाज़िर होंगे। अल्लाह हाफिज़।